दोस्तों, हम सभी को अक्सर हिचकी आती है, लेकिन क्यों? ऐसा भी कहा जाता है जब हमें कोई याद करता है तो हिचकी आती है, लेकिन क्या इसकी कोई और वजह तो नहीं? तो चलिए जानते हैं। हिचकी हमारे डायफ्राम सिकुड़ने से आती है। डायफ्राम एक मांसपेशी होती है जो छाती के खोखलों को हमारे पेट के खोखलों से अलग करती है। ये सांस लेने की प्रक्रिया में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। फेफड़ों में हवा भरने के लिए डायफ्राम का सिकुड़ना जरूरी होता है। अब सवाल उठता है, हिचकी क्यों आती है? होता यह है कि डायफ्राम को नियंत्रित करने वाली नाड़ियां में कुछ उत्तेजना होती है, जिसकी वजह से डायफ्राम बार बार सिकुड़ता है और हमारे फेफड़े तेजी से अंदर हवा खींचती है। ऐसा जोर जोर से हंसने के कारण, तेज मसाला वाला खाना खाने के कारण और जल्दी जल्दी खाना खाने के कारण होता है, और कभी कभी पेट फूलने के कारण भी होता है, यानी उत्तेजना से होता है। ऐसी ही जानकारी के लिए बाबा हेल्थ केयर को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना